विगास देच खेड़े देच फरक नहीं पेंदा जगत देच सदीवी ते फूल भी नहीं खेड़दा जो दिननों खेड़े है रातनों मुर जा जान दे मोसम देच खेड़े है बे मोसमी मुर जा जान दे नानिक भगतां सदा विगास जो भगत है सदीवी खेड़े चे कारण की ये सुनी ये दुख पाप का नास उदे दुख नास हो गये उदे पाप नास हो गये दुखा दा बीज सी पाप पाप दी वजाहत दास ने कल की ती मेरे जिस कर्म तो किसे नो भी चोट पहुँचे बस ओही पाप है और पुचाही गई चोट पलड के वापस संदी है दित्ता हो या दुख पलड के वापस संद है रबी नजाम इश्वरी नियम किसे में मनुक दुख दे चुके है तो इतनी गल सपष्ट है दुख भोगन ली तियार भी हो जाए इरानी सूफी संद कह रहे है यार रा खुद करदा रा इलाज नेस्त जो तुँ कर चुके हैं खुदा इलाज मेरे को नहीं है इक कोई इलाज है भोगन ली तियार हो जाए यार रा खुद करदा रा इलाज नेस्त करदनी खुएश और आमदनी देश जो तुँ कर चुके हैं तेरे सामने आवेगा दुख दे चुके हैं तेरी चौली च दुख वापस आएगा किसे दी पागल आई ये तो तेरे सिर्थे सलामत नहीं रहने किसे दे रस्ते दा रोडा बने हैं तेरे रस्ते च भी कंड़े कंड़े रबी नियम पिश्वरी नियम उस भगद दे अंदर इतना विगास क्यों है खेड़ा क्यों है सबीवी खुशी क्यों है उदे पाप मिट गए ते पाप दे मिट दे यां दुख मिट गए पाप दी चाप मिट गए हर एक दा भला मंगदा है बुरा ने मंगदा यतन करके भला करदा है बुरा करदा ने ना बुरा सोचदा है ना बुरा करदा है मिट गए ये धार ना अंदरों मन देचों सारी बुराई निकल गई तन देचों सारी बुरी कृत निकल गई ऐसा क्यों? सुनियें, सुनियें दूख पाप का, सुनन करके, प्रमातमा दानाम सुनन करके, तरक खड़ी होगी, बड़ा कीरतन सुनें, बड़ी कथा सुनियें, बड़ी बानी सुनियें, ना पाप मिटेया, पाप नहीं मिटेया, क्योंकि दुख ही आ तो दुख पैदा हो र और दुख फल है सुख फल है अगर दुख सुख फल है तो फिर जरूर इस दा कोई बीज है बिना बीज तुम फल के थे दुख सुख फल है करम बीज है एक बीज मनुक जमीन दिछ बौंद है धरती दिछ बौंद है धरती दा बोया या बीज ऐसा भी हो सकता है मैं बीजी है खा कोई होर रहे है द्रक्त मैं लाया है छांत ले कोई होर बैठा है उदे भल कोई होर खा रहे है पर जीवन दी धरती दी जो मनो करम दा बीज बहुंदा है वो आप ही खाना बेंदे में बीजिया है मेरा पुत्तर हो नहीं घा सकता में बीजिया है मेरा पिता हो नहीं खा सकता इही कारण ए सारी दुनिया दिछ धन वदजा जारह है धर्म कठदा जारह है प्योदा धन पुत्तरदा धन हो सकदा है पर प्योदा धरम पुत्तरदा धरम नहीं हो सकदा पतीदा धन पतनीदा हो सकदा है पर पतीदा जपयाओ या नाम ते नाम दा रस पतनीदा नहीं हो सकदा इस संबंदिच में कई दफा अपनल जिक्र कीता है इत्यासक तक थोड़े सामने रख देयां धन गुरु रामदास ची माराज वकद दे अवतारी पुरुशने गुरुनानिक दी गदी दे वारस उना दा वड़ा सैवजादा प्रिथी चन सारी जिन्दगी गुरु रामदास जी नल जगड़ दारे फिर बाद देच अपने छोटे बेराता गुरु अरजन देव जी नल जगड़ दारे पाही गुरु दास ची नू मीना आखना पया मीना होया प्रिथिया करकर टेड़क बरल चलाया जद बार बार जगड़ा करदासी गुरु रामदासी महरा जनल सद्गुर समझान देशन नहीं समझliamo गुरामदास जी दा एक शबद वी है काहे पूथ जगरत हो संगबाप जिनके जने बढीरे तुम हो तिनसे जगरत पाप गुरु रामदासी ये ते पाप है, तू करदा है, एक वकद्दा अवतारी पुर्ष, और एक उसे अवतार अपने पिता ना ली जगड़ता है, पिता दी दौलत, धरम दी दौलत, वसीयद इच पुत्तरनों नी दिती जा सकती, अगर ऐसा हो दा, ते गुर्वगदी ते गुर्णानिक सिरीचंद नू बिठानदे, लकमीदास नू बिठानदे, लेने नू बिठानदी लोडि नी से, अपनी संतान माउजोद सी ते लेने नो चुडंदी की लोड़ से गुर्व अमरदास सी महराज अपने बच्चियानों बिठा सक दे से नहीं पिवी में अर्श कर दे प्रहलाद धार्म के रभी रसनल भिजे हो या उसदा हिर्दा स्वास स्वास नाम जपन वाला और गुरू गरन साब तो पुछो नाम के में जपी है तो कबीर केंदे ने राम जपो जी ऐसे ऐसे धुरू प्रहलाद जपे हो हर जैसे ऐस सतर सी साल दे बड़े रबदा ना इंज जप जी में पंच साल दे बच्चे प्रहलाद ने जपे है कमाल इस बच्चे तो प्रहलाद ने जपे है और पंच साल दे बच्चे तो कबीर केंदे ने इंज जप जे में ध्रू ने जपे है इस तना जप जे में प्रहलाद ने जपे है प्रहलाद दी बड़ी कोशिश यह जो रब्भी रस मेरे कोल हैं मेरे पेवकोलree हो वे हें तो पेवकोल नहीं सी हरनाकश दोष्ट पुत्र वकत दा सजण भगत पिता दोष्ट लेकिन पुत्र भगत है कि ओ दोलत है बंडी नी जा सकती प्रिर नदिती जा सकती अगर बंडी भी जा सकती तो दुनिया चे एक कोई अवतार दीलोड सी इतने अवतारां दीलोड नी सी एक कोई अवतार ने जगदी चोली चपा देना सी ती अगों लोकी दूजयां दी चोली चपा देने नहीं इस वज़त एक आलम केंद है हजारों खिजर पैदा कर चुकी है नसल आदम की ये सब तसलीम लेकिन आदमी अब तक भटकता है हजारां अवतार आ चुके ने लेकिन मनुक ते अजवी भटक रहे हैं बंदे दे पले ते अजवी धर्म कोई ने आप दी ग्यातले अर्ज करां वाकी जिनना कुल रब्बी रस है कोटन में नानको नारायन जैंचीत कोई बहुत वड़ी गिनती नहीं है प्रहलाद धार्मक है लेकिन रब्बी रस अपने प्योवनों नहीं दे सके और प्रहलाद इतना वड़ा अगत है चार-चार दिन प्योवने बुखा रखे है लेकिन बुख देच भी नाम जपदा रहे है लोग की परे पेटनाल भी नहीं जपदे ओ जेल दी तंग तारीक कोटडी देच भी प्रभू दी गित गंदा रहे है लोग की अपने महलाद देच भी नहीं गंदे ओ तरां तरां दे तस्ये सहारदा आयावी प्रभूदा शुक्राना करदा रहे है तरां तरां दियां सवगातां प्राप्द करके भी लोग की शुक्राना नहीं करदे वो इस तरह दा भगत उमर की ये पंच साल तदी ते कबीर केन राम जपो जी ऐसे ऐसे धुरूप रहे लाद जपयो हर जैसे मीरा धार्मक है मीरा दा पती चिताओड गर दा राना धार्मक नहीं है उन्हें घरों ही कड़ देता से जिनाने इतिहास नूँ पड़े है उन्हाने क्या सी मैनू पतनी चाहिए ये संतनी नहीं चाहिए दी इति मेरे संतनी मेरे पले बन देती इति हर वकत गीत गांदी रहें दी ये प्रमातमात है इति पतनी केड़े लोक दियां गल्ला कर दी रहेंदी चिताउड गड़ दे राने दा मीरा बाई नाल ताल मेल नहीं बैठे और मीरा हर वक्त प्रार्थना कर दी सी हे प्रभू इतना रास्तो मेरी चोली च पा देता है डुल्डुल के पेंदा है थोड़ा जियां मेरे पते नुभी दे दे प्रातना भी कर दे सी पर नहीं उस पते दे घरों कर देता है पहले मार नदी कोशिश की दे जान तो जहरदा प्याला देता पी गई नहीं मरी सब बेजे याओ डंग मारन वास्ते नूब डंग नहीं मारे या पिर गरों कड़ देती राजस्तान दे जंगलां दे बटक दी रही क्योंकि कोई शेहर देच नहीं वड़न देंदा सी मंदर देच दाखल नहीं ओन देंदा सी द्रख्तां तले बैट के एक तारा वजा के प्रभू दे गीत गां दी रही जिना जिना द्रख्तां दे थले इसने गीत गाये अज राजिस्तान दे उना राजे माराजियां ते जागिरदाराने सोने दे मंदर खड़े की तेने सारा मारबल लाये सोने दे कलस लाये ने मेरा दारमक सी उस दा पती दारमक ने सी तिर लोचन धार्मक सी उदी पत्नी धार्मक नहीं सी एक शवत तिर लोचन ने अपनी पत्नी दे प्रती उचारन की था तिर लोचन अमरत वेले उठके प्रमात्मा दे गुणा दा उचारन करदा है पर एवी अमरत वेले नाल उठके गालाई करदी है रबनौ एक प्रमातमा दी सिफ्टो सला करदा है एक प्रमातमा दी निंदा करदी शब्द है नाराइन निंदस काई भूली गवारी तिलोचन जीदा ऐ गवार ऐ ना समझ एक ही करदी है अमरत वेले सिफ्टो सलादा वकत निंदा करदी है नाराएन निंदस कायब उली गवारी दुखरत शुकरत थारो कर्मरी दुखी बहुत से तन करके करोगी सी ते अधकर उमरोगी से अउलाद भी नहीं से बच्छा भी नहीं से तो केंदी सीस नाराइन ने की दिता है सानो एदेगीत गाई है रोग दिता है रोगीतन दिता है ते बे अवलाद अवलाद कोई नहीं की लोड़े इस दी सिफ्टो सला करन दी ते लोचन समझांदेने दुकरत सुकरत थारो करमरी दुक सुक ते तेरे करमा दपाता है दुक सुक ते फल है ते जी फल है ते उस दा बीज है उस दा बीज है तेरे करम ते पहले ही तुद दुख भोग रही है ते फिर ओ बीज बो रही है जिस तो और दुख पैदा होएगा समझांदेने तिर लोचन अपनी पत्नी ने सारा शबद अपनी पत्नी दे प्रती उचारन कीता है लेकन पत्नी वी आखिर तिर लोचन दी सी केंड लगी जिस दी बंदगी करन नाल जिस दे गुण गाइन करन नाल कीते करम मिटी नहीं सकदे तो फिर गुनगाइन करन दा मतलब की ए सिफ्तो सला करम दा मतलब की ए बढ़ियां दलीलां देती हैं ते लोचन कीता करम ने मिटता कृत करम ने मिटता और फिर इस शवदियां खीरलियां पंगती हैं चुके इस वक्त पर करन नहीं है मेरा पूरुबलो कृत करम ने मिटेरी घर गेन तांचे मो जापियाले राम्चे नामंगे स्वास्ते में प्रभूदा नाम जप्दा करम ते मिटनाई नहीं पर तिलोचन दी पतनी आखर तिलोचन दी ते जे मिटनाई नहीं ते राम जपन दा मतलग मिटनाई नहीं ते प्रभूदी बंदगी दा मतलग है प्रभूदी बंदगी मनुख दी सुर्थ नो मनुख दे ध्यान नो इतना उच्चा कर दें दिये दुख सुक उस दे पैरां दे थलों लग जादे ने ते अक्सर मनुखा नो किदरे सुख हेला के रख दें दें किदरे दुख हेला के रख दें कोई सुख करके आयाश ते बदमाश हंकारी हो गया कोई दुख करके बेचैन ते बेहाल हो गया रस्ते दा रोड़ा बन गया किदरे सुक कोई दुखां दे रोड़े नू नू नहीं हटा सके या कोई सुकां दे रोड़े नू नहीं रुक गया नै और ओ मनुक कस्वटी ते पूरा उतर गया रोड़े यां दे उप्रों लंगाया है है न रोड़े ते कोई गल ने असी रुकना ने है दुख ते कोई गल ने न सुक ने हिलाया न दुख ने हिलाया धन गुरु ते एक बहादर सैब जी महराई दे बोल जो नर दुख में दुख नहीं माने, दुख ते आया है पर हुन दुख मननों नहीं चूंदा अगर तन नो चूबी गया थे ठीक है हुन उस दुख दे प्रती मन दिछ शोक नहीं पैदाउंदा चिंता नहीं पैदाउंदी दुख नहीं पैदाउंदा संताप नहीं पैदा हुदा कोई बारों ओकड़ आ गई है कोई गल ने कोई तन देच रोग पैदा हो गया कोई गल ने जो नर दुख में दुख नहीं माने सुख सने और भेने जांके ते सुख नाल को इतनी हुण पकड़ भी नहीं रेगे कोई बोती पकड़ भी नहीं रहेगी नहीं ते अक्सर मनुकदी जिन्दगी इंजबती तों दिये दुख सुख करते जनम फुन मुवा दुख देच रूंदा रहा, सुख देच हस्दा रहा, आखर मर गया यही मनुकदी जिन्दगी हो रुकी है मैंने एक छोटी जाएं गाथा याद आई है इरान दे शेहन शाह ने किदरे फिर दोसी नो किया मैं सारे संसार्दियां इतिहासक घटनावानू जानना चानना सारे संसार हर मुलक, हर कौम दिच जो इतिहासक वाके होएने जो काबले दीदोवन, काबले शुनीदोवन ओ मैं जाणना चानना तू संसार दिया सारियां इतिह महान घटनावान लिखती रूब दिच मेरे सामने लिया फिर्दोसी शायर से और आपदी ग्यातली अर्सकराँ धन गुरु गौबिन सिंग जी महाराज भी फिर्दोसी नू सनमान देने जफर नामा लिखे है औरंग जेवनो जितदी जो चिट्धी लिखिये जफर नामे दा मतलब जितदियां चिट्धियां ओदिच धन गुरु गौबिन सिंग जी महाराज जी केंदने चे खुशगुफ तो फिर्दोसी खुशतर जवाँ के जूदी बावदकार आहरमाना औरंग जेव चल तो मेरी गल नहीं मननी सीते नह सी किसे होर संत महां पुर्षदी गल नहीं मननी सीते नह सी कम से कम तेरा दीनी भिरा इसलाम नो मनन वाला फिर दोसी ओदी गली मन लेंदा कितना सोना उसने लिखे आए धनगुर गौबिन सिंग जी महराज ची खुश गुफ तो फिर दोसी ये खुशतर जबाँ कितना उसने चंगा लिखे आए कितने चंगे बोल उसने बोले ने कितना महान दर्स दिता है उसने जगत नो कि زूदी बवध कार आहर मना जल्द requires करना शैताना दा का मोदा है जल्द बाजी देजद्यान गैरा नहीं जाना तो इतना जल्दबाज मनुख है उसे जल्द बाजी तू अपने प्यों नो जेले चपाया उसे जल्द बाजी तू अपने तिन्ने बेरा कतल की ते उसे जल्द बाजी दिछ आके तू अपनी वड़ी भेंड जहां आरानो गुतों तरो के जेले चपाया उदारे दा पाखलें दी सी प्योदा पाख लेंदी सी औरंग जेब दी मुखालफत कर दी सी और मौँ देते औरंग जेब नो उदों गालां करने लग पी जदो पता चलेया कि औरंग जेब ने दारे नो भी कतल कर देता है दारा फकीर तवियत बंदा सी दानी सुबादा भी सी ते ग्यानी भी सी शायर तवियत भी सी उसनों भी कतल कर देता ति जद जहां आरा गालां करन लगी औरंग जेब नो चाडन लगी गुतों तरू के उसनों भी बंद कीता साथ साल जेल देच रही है मरी भी जेल देच महराज के दिने गुरु अबिन सिंग जी कम से कम तू फिर दोसी दी गल मन लेंदा जल्द वाजी ते शैताना दा का मौन दा ते तेरे हर कम दे शैतानियत दी मौर लगी है क्योंकि तू जल्द वाजी की ती गैराई नल सोचिया ही ने किसे गल दी जो है ते दे जो है तू गयाई ने गैराई दे जो है तू गयाई ने उसनों समझन दी तू कोशिशी ने की तीचे खुश गुफ्त फिर दोसी खुशतर जबाँ कि जूदी बवद कार आहर मना अब दी गयातली अर्श करा दुख सुक कसवटी है कोई दुख ते पूरा नहीं उतर दा कोई सुख ते पूरा नहीं उतर दा बुथे रहे आनो सुख ने रोक के रखे होया है बुथे रहे आनो दुख ने रोक के रखे होया है कोई इतना सुख या रहा है इतना सुख या रहा है अमरत बेले उठके नितने इतना सुखे आ रहा है, इतना सुखे आ रहा है, ठेटर, कलब, जुए खाने, शराब खाने याँ दे दरवाजियां दे इसनो पता है, गुर्दवारे दा ते रस्ता ही बलगे, धरम अंदर दा ते रस्ता ही बलगे, और कोई इतना दुखे आ रहा है, इतना दुखी है, इतना बेचैन हो गया, इतना परिशान हो गया गुर्दवारे आननों इस दजी नहीं करदा दुख इसनों आनी नहीं देंदा कोई दुख दी कसोटी ते पूरा नहीं उतरदा कोई सुख दी कसोटी ते पूरा नहीं उतरदा प्रमात्मा दी हो और कोई कसोटी नहीं है यही कसोटी है कबीर कसोटी राम की जूठा टिके न कोई राम कसोटी सो सहे जो मर जीवा हुए राम दी कसोटी की है दुख सुख कोई दुख ते पूरा ने उतर दा कोई सुख ते पूरा ने उतर दा किसे दा सिखे सिदक दुखां दे अथा जल दिच डुब के रह जाना है गर को जाना है उदी सिखे गर को गई उदा नितनेम डुब गया उदी रहत बैद डुब गई सब को डुब गया और कोई सुखां दिच गर को के रह जाना है गुरू दी मौर डुब गई गुरू दी रहत बैद डुब गई नितनेम डुब गया अमरतवेला डुब गया सतसंग डुब गया गुरबानी दा पाठ डुब गया सब कुछ गरको गया किसे दा सुख देच डुब गया किसे दा दुख देच माराज गुरुनानिक देव जी ते कहें देने मैं ते देखना हम देखां ते डुब्बे अले सब डुब्बे पहना सब गर्ग हो रहे पहना किसे नो सुखने गर्ग करके रख देता है किसे नो दुखने गर्ग करके रख देता है दुक सुक करत जनम पूनम हुआ कदी दुखी आकर मर गया फिर दो सीनों के या तुँ सारे संसारदा इतिहास लिग उन्हें आखे जहां पना कम से कम छे मेनेते चाहिए दे तुसी सारे संसारदा इतिहास कहें दे इरान दे जो तवारिखी घटनावान जे उनानों भी मैं संग्रे करा लिखती रूप देया ते काफी समा लगएगा पर सारी दुनिया सारा जहान सारी जमीन देते जिनने मुलक ने ते तवारिखी हलात तुसी जानना चांदेया कम से कम छे मैंने बादशाय ने किया ठीक है छे मैने मैं उडीक करांगा तुम सारे संसार दिया इतिहासे घटनावान लिख के ले आवेगा और मैं इसनों पढ़ांगा जगत दिच अज तक की कुछ होया है छे मैने आबाद दस सैंचियां दस पोथियां दे रूप इच फिर दोसी ने बादशाद यगोए पोथियां रग दिती है जहां पना तुसी के आशी संसार दा इतियास अपनी तरफों कोशिश कीती है जो मुख मुख हादसे होए ने जो मुख मुख उपलबदियां होई ने वक वक देशां देच मैं कलम बंद करना दी कोशिश कीती है पढ़ो थबा पोथियां दा देखके कह लगा है तु निरा मेनों वेला ही समझ लिया एई पढ़दार छोटा कर के लिया शार्ट कर एन ना इतना मेरे कुल समा के थे इतना मेरे कुल वक्त के थे तु इस दा छोटा रूप बना इतियास केंदे विचारे नों चार मेने फिर लगे दस पोथियां नों चार पोथियां दी शकल देख वड़े वड़े हाद साथ उसने रहन देते वडे वडे वपलबदीयां जो वकवक देशां चोईयां वो तेरेंड देतीयां बाकिक टितीयां चार सैंचियां जब अगों रखें हैं बाद्शाय कैन लगा अज़े भी जयदा है मेरे कुल वक्त रहींगे मैं बहुत मसरूफ मैं बहुत मसरूफ शायर अपनी तबीयत ना लिखदा रहा है शैन शादी अपनी तबीयत इसनों छोटा कर भावे फिर दोसी ने उस दिन आखेया जहां पना जो मैं लिख चुके हैं उन्हों छोटा करना दिज कम से कम चार गुणा मैंने धोर लगेगी दोदनों लसी बना दियां देर नहीं लग दी पाणी पाई जाओ दोदनों खोया बना दियां देर लगेगी दोदनों घ्यो बना दियां वक्त लगेगा ठीक है और मैं छोटा करना एक किताब दी शकल दिछ लिया है सिर्फ एक कोई कोई एक किताब बादशाय ने किया नहीं इस तों भी छोटा ये भी पांच सो सफेयां दी तु पोथी लेके आगे हैं मैं नहीं पढ़ सकता कितना नहीं है समा मेरे का पिचारा छोटा करन लगगा और शैन्शा दे सुभाव दा भी उसनो पता सी शैर सी फखीर सी और उस दे सुभाव नू जान दा सी आज जद महला दिछ दाखल होया है ते बादशा बिस्तरे मर्ग दे पे आए आखरी दमा थे दम तोड रहे है सी शाही तबीब कोल बैठे फिर दोसी आया है करिंदे शैन्शा मैं संसारदा इतियास लिखके ले आया बहुत छोटे रूपिछ कि थे किताब उसने जहत की ता को कि देने किताब दी लोड ने मैं सिर्फ एक लमहे दिछ सुना सकना था नूँ एक लमहे दिछ भाव एक मिन्ट दिछ इतना ही इतियास है यह बादशा कहिंदा है मेरा आखरी दम तुट जाये सुना दे छेती सुना की इतियास है इतियास है मनुक जम देने कदी दुखी हों देने कदी सुखी हों देने अखीर देच इस तरह दम तोड़ जाने जिमेत्व तोड़ रहे बस ए इतियास है और कुछ भी ले कुछ भी लेगा दुख सुख गर्त जनम फनम हुआ चरन सरन गुर आस्रम देया महराज के इने कदी दुख कदी सुख ते मर गय कदी दुख ने इतना बेहाल कर दिता सबान ते वाह ग्रू नहीं आया कदी सुख ने इतना सुख यारा कर दिता अलसी कर देता अमरत वे लग हो गया नितने हम खो के